रामपुर में शम्सी हेल्थ केयर सेंटर पर होम्योपैथिक दवाइयों से इलाज कर रहे हैं डॉक्टर पी.के. शर्मा BMS आगरा यूनानी। अगर आपको थायराइड, शुगर, एलर्जी से ग्रस्त हैं या फिर आप किसी अन्य बीमारी से ग्रस्त हैं और अंग्रेज़ी दवाइयाँ खाते खाते आप परेशान हो गए हैं और आपको अच्छा इलाज नहीं मिल पा रहा है, तो अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। रामपुर के दुमेला रोड पर अंजुमन स्कूल के बराबर में शम्सी हेल्थ केयर सेंटर पर डॉक्टर पी.के. शर्मा बैठ रहे हैं, जो सभी बीमारियों का अच्छा इलाज कर रहे हैं। अगर आप भी किसी बीमारी से ग्रस्त हैं और आपको अच्छा इलाज नहीं मिल पा रहा है, तो अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। होम्योपैथिक में इलाज कर रहे हैं डॉक्टर पी.के. शर्मा से संपर्क करिए। हमने डॉक्टर पी.के. शर्मा से बात करी। उन्होंने बताया कि गुर्दे में पथरी हो, एलर्जी हो, थायराइड हो, शुगर हो या फिर किसी भी बीमारी से ग्रस्त हो और उसको अच्छा इलाज नहीं मिल पा रहा है, तो सभी बीमारियों का हम इलाज करते हैं। वहीं अब आइए सुनते हैं डॉक्टर पी.के. शर्मा और क्या कह रहे हैं। मेरा नाम डॉक्टर पी.के. शर्मा है। मैं जो है लगभग 45 साल से जो है होम्योपैथी चिकित्सा में जो है सेवारत हूँ और फिलहाल जो है मैं शम्सी हेल्थ केयर सेंटर में लगभग 2 वर्षों से कार्यरत हूँ। मेरे पास सभी तरह के मरीज आते हैं, जिसमें कि जो है लेडीज़ में CPOD और जो है किडनी डिजीज़, आपके लीवर की डिजीज़, क्रिएटिन बढ़ना, हाइपरटेंशन, लेडीज़ को जो है लिकोरिया वगैरह की लेडीज़ की जो है जो खास बीमारियां होती हैं, जो लगभग जो है 70% पे लेडीज़ को हैं यहाँ रामपुर, तो उनमें सभी बीमारियों को विशेष रूप से इलाज करता हूँ। मेरे पास इन तीनों बीमारियों का सबसे बेहतरीन इलाज होम्योपैथिक में है। कौन कौन सी बीमारी? थायराइड है, यूरिक एसिड है, आपके स्किन डिजीज़ हैं, आजकल चर्म रोग बहुत चल रहे हैं, हाँ शुगर है, ये मौसम की बीमारियां हैं, इनका बहुत उचित इलाज है और अच्छा इलाज। कहाँ बैठते हैं आप? मैं मुरादाबाद से आता हूँ और जो है मैं फ़िलहाल तो जो है सुबह 10:30 बजे से 4 बजे तक शम्सी हेल्थ केयर सेंटर में बैठता हूँ। मैंने जो है आगरा यूनिवर्सिटी से BMS किया है, जो कि KGK होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज मुरादाबाद में स्थित है, वहाँ से मैंने डिग्री की थी, जो कि आगरा यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड है। बच्चों को भी देखते हैं। कितने साल के बच्चे? हम सभी उम्र के बच्चों को देखते हैं। होम्योपैथी की दवाई का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। अगर जो लोग कहते हैं कि साइड इफ़ेक्ट है और कुछ लोगों को ये भ्रम है कि इसका इलाज बहुत लंबा चलता है, ऐसा नहीं होगा। इसका इलाज जो है बहुत सस्ता, सुलभ और बहुत अच्छा इलाज है, लेकिन पेशेंट जो है अपने इलाज के लिए सिंसियर होना चाहिए। अगर पेशेंट हमें डॉक्टर को अपने टाइम बताएगा, अपनी सारे जो परेशानियां बताएगा, तो डॉक्टर उतनी ही अच्छी उसकी चिकित्सा करेगा। एलर्जी का लोग बहुत परेशान होते हैं, एलर्जी चल रही, दांत खाद खुजली, इसका? एलर्जी का सबसे अच्छा इलाज होम्योपैथिक के अंदर ही है अपने पास? जी बिल्कुल। मेरे पास लगभग जो है 30 पेशेंट पर डे रहते हैं। तो कोई फीस भी है आपकी? ये कहाँ पर बैठते हैं आप? मैं जो है शम्सी हेल्थ केयर सेंटर में बैठता हूँ, जो कि दुमेला रोड पर अंजुमन स्कूल के बराबर में स्थित है। किस समय तक मिलेंगे? मेरे मिलने का टाइम 10:30 बजे से 2 बजे तक, उसके बाद में 2 से 2:30 में लंच करता हूँ, 2:30 बजे से 4 बजे तक मैं फिर बैठता हूँ। कोई फीस है? फीस हम कोई नहीं लेते हैं। हमारी यहाँ दवाई जो है गरीबों के लिए विशेष तौर से जो है उनको सुविधा दी गई है। उनका एक पीला कार्ड बनता है, जिसको हम लोग पीला कार्ड कहते हैं, वो बनता है। उसमें हम 3 महीने तक वो वैलिड होता है। उसमें हम जो है उसको 20 रुपये की दवाई देते हैं। 20 रुपये की दवाई 8 दिन की होती है। और वैसे कितने की है? वैसे दवाई जो है 70 रुपीज़ की है, 8 दिन।